फ्रिज भी करा था मैंने यहाँ पर रखा था। कहाँ है भाई ये? बुलाओ ये तो। चालू है ना? बाकी तो सब कुछ ठीक ही होना चाहिए मेरे हिसाब से, है ना। बाकी एक बार काट के देख लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। निकल आ रहे निकालो।